हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू एसएससी मैथन। RRB NTPC ग्रुप डी के लिए ये बोट एंड स्ट्रीम का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। ए बोट कैन ट्रैवल विद ए स्पीड ऑफ 13 किलोमीटर पर आवर इन स्टील वाटर इफ द स्पीड ऑफ द स्ट्रीम इज 4 किलोमीटर पर आवर इन द सेम डायरेक्शन। ठीक है, तो टाइम टेकन बाय द बोट टू गो 63 किलोमीटर इन ऑपोजिट डायरेक्शन। मतलब स्ट्रीम का स्पीड, बोट का स्पीड क्या पकड़े थे सर हम लोग, एक्स पकड़ते हैं 13 किलोमीटर प्रति घंटा। स्ट्रीम का स्पीड क्या होता है सर, वाई पकड़ते हैं 4 किलोमीटर प्रति घंटा। तो सर ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड क्या हो जाएगा सर, रिलेटिव वेलोसिटी क्या आ जाता है सर, एक्स माइनस वाई 13 माइनस 4 मतलब 9 किलोमीटर प्रति घंटा। क्योंकि नदी, बोट अगर इधर जा रहा है तो नदी जा रहा है इधर, तो क्या हो जाएगा, बोट को ज़्यादा एफिशिएंसी खर्चा करना पड़ेगा या फिर बोट को ज़्यादा स्पीड पकड़ना पड़ेगा। तो 63 किलोमीटर जाने में कितना टाइम लगेगा, तो 9 7 63। ऑप्शन नंबर 3 इज़ द करेक्ट आंसर। ओके सर, थैंक यू, बाय बाय, स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट क्लास।